ये तो अच्छा हुआ कि 1947 में व्हाट्सएप नहीं था, वरना आजादी के लिए कोई जंग में उतरता ही नहीं। लोग घर बैठे ही कहते कि इस मैसेज को इतना फैलाओ कि अंग्रेज खुद भारत छोड़कर भाग जाए। हम क्लास के वो स्टूडेंट थे जो जवाब पता होने के बाद भी हाथ नहीं उठाते थे। देश को केवल कुंवारे ही बदल सकते हैं। शादीशुदा तो पत्नी के रहते देश तो क्या टीवी का चैनल भी नहीं बदल सकते। एक मुर्गी दुकान पर गई और दुकानदार से बोली, एक अंडा देना। दुकानदार बोला, तुम खुद मुर्गी होकर अंडा क्यों खरीद रही हो? तभी मुर्गी बोली, मेरा पति बोला, खरीद के ही ला, 4 रुपए के लिए फिक्र मत कर।